दिवाली की रात रंग बिरंगी गली में दियों और फेरी लाइट से जगमगाई हुई थी। एक नारंगी बिल्ली और भूरा बंदर पटाखों के डब्बे के पास बैठकर शरारत की योजना बना रहे थे। जैसे ही बंदर ने छोटा रॉकेट जलाया, बिल्ली थोड़ी डर गई और झपट कर पीछे हट गई। उसकी बड़ी आंखें और हल्का सिकड़ा हुआ मुंह डर और हैरानी दिखा रहे थे, जबकि बंदर जोर जोर से हंस रहा था। बिल्ली डर के मारे पेड़ की शाखा पर चढ़ गई और आकाश में फटते रंग बिरंगे आतिशबाजियों ने माहौल को और भी उत्सवपूर्ण बना दिया। अंत में दोनों हाथ में स्पार्कलर पकड़कर मुस्कुराते हुए खुशियों भरी रात मनाते हैं। अगर आपको ये प्यारी सी कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।